अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। मैं मेरे के साथ ठीक ठाक हो। तो मैं हाँ तो इब्राहिम मोहम्मद खान थे तो हाँ दे पे मैं यूट्यूब चैनल मलिक मिलोग आई सी मैंने पैसे ट्रैक्टर शुगर देखन तो लिखे सू इंजॉय कराए कि में सी चलो सी वाल आओ चलो तो मैंने पैसे तो लिखे सू वाल कि ट्रैक्टर शैकर चल रहा है तो कि हाल चाल मैंने तो लिखे सू थोड़ा सा मैंने पैसे ये सीधी सड़क वैसे पे तो लिखे सूँ तो वाल ट्रैक्टर कि चल रहा है तो वाल को तो लिखाया भी तो कुछ चेक करवे सूँ व्यू बाकी सही और ये सड़क सीधी वैसी पाई तो मैंने पैसे वहाँ तो व्यू चेक करवे सूँ को ऐसा इतने पहुँच जाए तो देखो सही ट्रैक्टर वाला एंजॉय करो सही कि चल रहा है देखो सही ये देखो सही चेक करो सही है सही इसे ट्रैक्टर सही हाल पाती बता सही हाल बदा बने रहे चेक करो सही ये देखो सही पन पीछा ये देखो सही बड़ा ही खूबसूरत व्यू आज बड़ा खड़ा है आज शॉप शॉप निकली खड़ी है तो देखो सही तो ट्रैक्टर व्यू दिखा के देखो सामने तो नजर आना चाहिए तो हूँ तो एक नवा तो ट्रेंड इलाके चलता पी तो वो लिखे आओ तो सही ट्रेंड ऐसा है कि एक ट्यूबवेल चलती पई है बगैर बिजली तो कोई लिखे ट्यूबवेल तो एंजॉय करा आओ चलिए तो लिखे जमाना ठीक है से वन तो सही वो लिखे ट्यूबवेल से कि और ट्यूबवेल सही शायद की ज़बान आखा मैंने कि शमसी वाली ट्यूबवेल तो इंग्लिश वाली ज़बान आखा मैंने सोलर सिस्टम बाकी तो मज़ीद उसे पहुँचती तक लिखे तो भी सही तो वहीं कराए कि मज़ीद असा हूँ ट्यूबवेल का ज़माना ठीक है शमसी वाली ट्यूबवेल तो कुछ सामने सही तो नजर आने पियो से देखो तो ये को सही सराकी ज़बान आखा मैंने कि शमसी वाली ट्यूबवेल बाकी इंग्लिश ज़बान आखा मैंने सोलर सिस्टम बाकी बाकी तो को सही तफसील जबान पहुँचो को लिखे ठीक जैसे पहुँच जाए से करीब तो लिखे पैसे देखो तो नजर आने पे सामने इसे एक स्टैंड ना 8 प्लेटन तो सही कोल्ड स्टैंड 4 तो 8 4 32 समझो कि प्लेट है 32 इसे बाकी सही जना सही ट्यूबवेल चलती पे पानी से आना पियो सी वो सही ये सही ये करने इन्होंने घर अगू करते अगर ट्यूबवेल चले भी तो रोड लिखे चलो सो हाँ ये सही है ना समझ सिस्टम है ना ट्यूबवेल वाला नजर आना पियो सी ये सही पानी छानी आता है जो होज है ना हो सही इन्हें घर के अंदर करते तो मज़ीद ऐसा देख कैसे बेहतरीन ट्यूबवेल चलती पई है बाकी से मैंने मज़ीद ऐसा आपने घर जमाना था मैंने फिर सारे घर के करीब फसलन चेक करो व्यू बहुत ही मज़ेदार लाजवाब व्यू है देखो सही कड़कशन का बुरी पेन बाकी मज़ीद हमारे सामने घर मैंने पैसे घर तो आओ मज़ीद ऐसा आपने घर के करीब पहुँच गए थे हूँ ऐसा भी लोग एंड करने पैसे मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कराएं बाकी खुदा हाफिज़ अल्लाह हाफिज़।